क्या आपको पता है कि रमज़ान 2026 शुरू होने में अब सिर्फ 30 दिन बचे हैं? जी हाँ, इंडिया में पहला रोज़ा इंशाल्लाह 18 फरवरी 2026 को रहमतों का नुज़ूल शुरू हो जाएगा। आज रजब का आखिरी वक्त है और हम शाबान में दाखिल होने वाले हैं। इस बार अल्लाह से बस एक ही दुआ मांगे, या अल्लाह हम सबको रमज़ान की ऐसी तैयारी करने वाली बना दे जो तुझे पसंद आ जाए। मेरे साथ ये दुआ पढ़े और कमेंट में ज़रूर आमीन लिखें। अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान, या अल्लाह हमें खैरियत के साथ रमज़ान तक पहुंचा दे। इस वीडियो को 3 लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना। पता है क्यों? क्योंकि जब वो आपकी वजह से ये दुआ पढ़ेंगे और आमीन कहेंगे तो उनके सवाब में आपको भी सवाब मिलेगा। जज़ाकल्लाह।